जुकाम की सबसे बेहतरीन दवाओं में से एक दवा है एलियम सिपा। इसको एलर्जिक राइनाइटिस में भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके सिम्टम होते हैं कि आपको बंद कमरे में काफ़ी दिक्कत महसूस होती है और जब आप खुले में आते हैं तब आपको बेटर फील होता है, आप अच्छा महसूस करते हैं। इसका जो नाक से डिस्चार्ज होता है वो काफ़ी एक्रिड होता है, जलन वाला होता है और जब वो डिस्चार्ज बाहर निकलता है तो आपको महसूस होता है कि बाहर कुछ गर्म सा निकल रहा है और इसकी वजह से आपके होंठों के ऊपर थोड़ा सा कट लग सकते हैं। ये एलियम सिपा के बहुत स्पेसिफिक सिम्टम हैं। तो कभी अगर आपको इस तरह के सिम्टम्स जुकाम में दिखें तो आप एलियम सिपा का इस्तेमाल कर सकते हैं।